नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सिद्धार्थ। आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल मेडिसिन्स न्यूज़ में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस मेडिसिन के बारे में, इस सिरप के बारे में, जिसका नाम है एम्ब्रोपिल फ्लू सिरप। एम्ब्रोपिल फ्लू पिल कंपनी का बहुत ही शानदार बेहतरीन प्रोडक्ट है। ये बहुत ही फेमस प्रोडक्ट है अपने गुणों के कारण। अब हम बात करते हैं एम्ब्रोपिल फ्लू मेडिसिन के बारे में, सिरप के बारे में, इसके होने वाले बेनिफिट, लाभ के बारे में। बहुत सारे लोगों को खांसी की समस्या, गले में खराश, जुकाम, खांसी, चेस्ट में कंजक्शन होना, गले में जकड़न होना या फिर लगातार जुकाम का रहना, ये सारी समस्याएं रहती हैं। तो इन सारी समस्याओं में आप लोग इस मेडिसिन का, इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये शुगर फ्री सिरप है, नॉन ड्रोसी सिरप है, जो कि आपके शुगर लेवल को भी बढ़ने से रोकता है और साथ ही साथ आपके शरीर में कफ, कोल्ड को भी ख़त्म करता है हमेशा के लिए। डायबिटिक पेशेंट इसका इस्तेमाल आराम से कर सकते हैं बिना किसी परेशानी के। ये आपके शुगर लेवल को भी बढ़ने से रोकता है और साथ ही साथ आपके शरीर में कफ, कोल्ड को भी ख़त्म करता है। अब हम बात करेंगे इसके अंदर डले हुए कंपोनेंट के बारे में। तो इसमें एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड पड़ा हुआ है 15 मिलीग्राम में, सिट्रीजिन हाइड्रोक्लोराइड पड़ा हुआ है 2.5 मिलीग्राम में, गुइफेंशन पड़ा हुआ है 50 ग्राम में, फिनाइलफिनामिन हाइड्रोक्लोराइड पड़ा हुआ है 5 मिलीग्राम में और साथ में मेंथोल बेस में पड़ा हुआ है 1 मिलीग्राम में। ये आपको फ्लेवर्ड सिरप बेस मिल जाएगा, जिसे आपको लेने में कोई दिक्कत भी नहीं होगी। ईज़ी टू यूज़, ईज़ी टू ट्रैवल। प्लास्टिक की आपको बोतल मिल जाती है, जिसकी ब्रेकेज का भी आपको ख़तरा नहीं रहता है। अब हम बात करेंगे इसके प्राइस के बारे में। तो 70 रुपीज़ यानी कि 70 रुपये में आपको ये 100 ml की बोतल कहीं से भी मिल जाएगी। कहीं से भी आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, ख़रीद सकते हैं। बात करेंगे इसकी कंपनी के बारे में, तो पिल कंपनी का ये बहुत ही शानदार बेहतरीन प्रोडक्ट है। एक्सपायरी की बात करें, 3 साल की इसमें आपको एक्सपायरी मिल जाती है। हमेशा एक्सपायरी देखने के बाद मेडिसिन का इस्तेमाल करें, मेडिसिन का यूज़ करें। अब हम लोग बात करेंगे इसका यूज़ करने का क्या तरीका है उसके बारे में। तो एडल्ट्स के लिए इस मेडिसिन का इस्तेमाल 1 से 2 चम्मच सुबह शाम कर सकते हैं, हल्के गुनगुने पानी के साथ। अब हम बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो अगर आप लोग इस मेडिसिन का बहुत ज़्यादा मात्रा में सेवन करते हैं तो एब्डोमिनल पेन, डायरिया, ये सारी समस्याएं आपको देखने को मिल सकती हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद।